Good evening, Honorable Governor, Madam, esteemed guests, and the August gathering. Today, I, Aishwarya Bohra of DPS Dalatpur, am going to deliver Swami Vivekananda's speech about introducing India and Hinduism to the West, which he first delivered at the Parliament of World Religion in Chicago on 11th September 1893. Sisters and brothers of America, it fills my heart with joy unspeakable to rise in response to the warm and cordial welcome which you have given us. I thank you in the name of the most ancient order of monks in the world. I thank you in the name of the Mother of Religions, and I thank you in the name of the millions and millions of Hindu people of all classes and sects. My thanks also to some of the speakers on this platform who, referring to the delegates from the Orient, have told you that these men from far-off nations may well claim the honor of bearing to different lands and the idea of toleration. I am proud to belong to our religion, which has taught the world both tolerance and universal acceptance. We believe not only in universal toleration, but we accept all religions as true. I am proud to belong to a nation which has sheltered the persecuted and the refugees of all religions and all nations on the earth. I am proud to tell you that we have gathered in our bosom the purest remnant of the Israelites who came to southern India and took refuge with us in the very years in which the holy temple was shattered by Roman tyranny. I'm proud to belong to a religion which has sheltered and is still fostering remnants of the Austrian nation. I'll quote to you, brethren, a few lines from the hymn which I remember to have repeated from my earliest boyhood, which is every day repeated by millions of human beings. As the different streams, having their sources in different places, all mingle their water in the sea. So, O Lord, all the different paths that men take to different tendencies, various though they appear, crooked or straight, all lead to Thee. The present convention, which is one of the most august assemblies ever held, is in itself a vindication, a declaration to the world of the wonderful doctrine preached in the Gita: whosoever comes to me, through whatsoever form, I reach him. All men are struggling for the paths which in the end lead to me. Sectarianism, bigotry, and its horrible descendant, fanaticism, have long possessed this beautiful earth. They have filled the earth with violence, drenched it often and often with human blood, destroyed civilizations, and sent the whole nations to despair. Had it not been for these horrible demons, human society would be far more advanced than it is now. But their time is come, and I fervently hope that the bell that tolled this morning in the honor of this convention may be the death knell of all the fanaticism, of all the persecutions with a sword or with a pen, and of all the uncharitable feelings between persons wending their way to the same goal. Thank you. Rajapal Mahodaya, Swami Sivamayanandaji Maharaj, Manchasin Mahanubhav, Evam Samast Vidvajjan. मैं श्रेया कर्णवाल इस सभागार में उपस्थित आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करती हूँ। हम सब जानते हैं कि जब जब भारत के गुरुत्व की चर्चा होती है, तब तब स्वामी विवेकानंद द्वारा अमेरिका की शिकागो की धर्म संसद में दिए गए उस भाषण की चर्चा होती है जिसने पूरी दुनिया के सामने भारत को एक मजबूत छवि के साथ प्रस्तुत किया था। उनका वह भाषण आज भी उतना ही प्रासंगिक है जितना तब था,
अतः मैं उनका भाषण उनकी ही तर्ज में प्रस्तुत करने हेतु उपस्थित हूँ। आशा है आपको पसंद आएगा। अमेरिका के बहनों और भाइयों, आपके स्नेहपूर्ण और जोरदार स्वागत से मेरा हृदय अपार हर्ष से भर गया है। मैं आपको दुनिया की सबसे प्राचीन संत परंपरा की तरफ से धन्यवाद देता हूँ। मैं आपको सभी धर्मों की जननी की तरफ से धन्यवाद देता हूँ और सभी जाति संप्रदायों के लाखों करोड़ों हिंदुओं की तरफ से आपका आभार व्यक्त करता हूँ। मेरा धन्यवाद कुछ उन वक्ताओं को भी जिन्होंने इस मन से यह कहा कि सहनशीलता का विचार सुदूर पूर्व के देशों से फैला है। मुझे गर्व है कि मैं एक ऐसे देश से हूँ जिसने पूरी दुनिया को सहनशीलता और सार्वभौमिक स्वीकृति का पाठ पढ़ाया है। हम सिर्फ सार्वभौमिक सहनशीलता में ही विश्वास नहीं रखते बल्कि सभी धर्मों को सत्य के रूप में स्वीकार करते हैं। मुझे गर्व है कि मैं एक ऐसे धर्म से हूँ जिसने इस दुनिया के सभी धर्मों और देशों के तमाम परेशान और सताए गए लोगों को शरण दी। मुझे ये बताते हुए गर्व हो रहा है कि हमने अपने हृदय में उन इज़राइलियों की पवित्र स्मृतियां संजोकर रखी हुई हैं जिनके धर्म स्थलों को रोमन हमलावरों ने तोड़ तोड़ कर खंडर बना दिया था और उन्होंने फिर दक्षिण भारत में शरण ली थी। मुझे गर्व है कि मैं एक ऐसे धर्म से हूँ जिसने महान पारसी धर्म के लोगों को शरण दी और अभी भी उन्हें पार पोस रहा है। भाइयों, मैं आपको एक श्लोक की कुछ पंक्तियां सुनाना चाहूंगा जिसका मैंने बचपन से स्मरण किया और दोहराया है और जो रोज करोड़ों लोगों द्वारा हर दिन दोहराया जाता है। रुचि नाम वैचित्र्या दुजु कुटिल नाना पथ जुशाम निणा में को गम्यस्व त्वमसि पयसा मरणमेवा। जिस तरह भिन्न स्रोतों से निकली विभिन्न नदियां अंत में समुद्र में जाकर मिल जाती हैं, उसी प्रकार मनुष्य भी अपनी इच्छा के अनुरूप अलग अलग मार्ग चुनता है। वे देखने में भले ही सीधे या टेढ़े मेढ़े ही क्यों ना लगे, वे अंत में सभी भगवान तक ही जाते हैं। सांप्रदायिकताएं, धर्मांधता और इसके भयानक वंशज, हर धर्म का लंबे समय से पृथ्वी को अपने शिकंजों में जकड़े हुए हैं। इन्होंने पृथ्वी को हिंसा से भर दिया है। कितनी बार ही ये भूमि खून से लाल हुई है, कितनी ही सभ्यताओं का विनाश हुआ है और ना जाने कितने ही देश नष्ट हुए हैं। अगर ये भयानक दैत्य नहीं होते तो मानव समाज आज कहीं ज्यादा उन्नत होता, परंतु अब उनका समय पूरा हो चुका है। मुझे पूरी आशा है कि इस सम्मेलन का शंखनाद सभी हट धर्मताओं, हर तरह के क्लेश, चाहे वे तलवार से हो या कलम से, सभी मनुष्यों के बीच की दुर्भावनाओं का विनाश करेंगे। जय हिंद, जय भारत। धन्यवाद। थैंक यू श्रेया। दिस वॉज श्रेया कॉर्नवाल फ्रॉम देरी पब्लिक स्कूल। At the declaration in Hindi, she won the first prize. Due to the shortage of time that is available to us, it is not possible to call all and other students here. But all of you were fantastic on that particular day in your own respects. You were wonderful and you were winners in your own respects. So for all of you, can all of these young children, can we have a huge round of applause? Thank you. Now let's proceed further, and it's been a very long wait already for these students. Some of them came as early as 4 o'clock here, and some of them have even come up from Roorkee. So without wasting a single second, we will now proceed to the prize distribution ceremony. And Manoj sir, if you're ready, and team DPS Dolapur, if you're ready, so we can start with the prize distribution ceremony now. So, starting with the winners. Mike.
Now, the winners of these, the winner of this competition, the declamation, are receiving not only a certificate but a sum of 15,000 rupees from the organization. A check is just to Madam Honorable Governor to please award the certificate to her once again. Thank you, ma'am. Now for the second position, and here we have the winners of the quiz competition from Whiskit International. And these are Lakshay Bakshi and Samriddhi Singhal was from Wisdom Global School, Samriddhi, followed by Vasundhara Sharma from St. Mary's. Both of them secured the second position in the English declamation, Hindi declamation. We have two winners for the second position, Shivam Gwani from Sri Ramadya Mandir. And thank you, ma'am. Thank you so much. For the third positions, may I now? Thank you, ma'am. Can we have, please, get it. The round of applause must not stop. They work hard. Second at the quiz competition. And may now we have Paritosh Baluni and Prithvi Kaushik from Delhi Public School, Roorkee. They gave award from the dignitaries. Now please line up the winners of the consolation list declamation, winners of the Harshan and others. Could we now have together, all together, the consolation prize of the English declamation competition. Okay. And these were Andita Rathuri, consolation prize for English declamation, Anandita Rathuri from Sri Ramadya Mandir, Shampur Haridwar, E.S. Sanganeria, Achievers Home, Haridwar, and Pragati from Lord Krishna Public School, Roorkee. Jagdeepur Haridwar and Aditya Pratap Abhishek Som from Noon Cambridge School, Industrial Area, Haridwar. For the second position, there is a cash prize of... Wait. Okay, smile. Okay, it's working. Thank you. Excellency, my products with profound regards to Revered Sivamayanandaji. My respectful pronouns to Revered Vittashuddhanandaji. And the same to Swami Sarvalokanandaji and all the senior monks present. My regards again to all the dignitaries in the audience, my loving namaskars and best wishes to the junior sadhus and brahmacharis and all the members of the audience, including the students, devotees, doctors, nurses and all. As it has been already pointed out by Vittashuddhanandaji, today is a thrice blessed day for this hallowed Sevashrama. Teen karun se, aaj ka din Kankhal Sevashrama ke liye bahut mahatvapurna ban gaya. Firstly, aaj is pratishthan ka 118th pratishtha divas. Dusra hai, hospital ka दो इम्पॉर्टेंट फोर्स का उद्घाटन आज राज्यपाल जी और पूज्यपाद वाइस प्रेसिडेंट महाराज जी के द्वारा हुए हैं। और तीसरा कारण है, आज इस अनुष्ठान के माध्यम से कंकल सेवाश्रम स्वामी जी की ऐतिहासिक शिकागो वक्तृता माला को भी स्मरण कर रहा है, कॉन्मेमोरेट कर रहा है। I like to correct you here. We very often mention
125th anniversary of Swamiji's Chicago history, Chicago address. Actually, we do not know how many speeches Swamiji gave. At least 12 lectures are recorded. And the Chicago Parliament of Religion started on 11 September and it concluded on 27 September for about 18 days it continued, 18 days. And of all the 12 speeches, those are recorded, the speeches, three speeches are of very importance. The one on 11 September, that is known to all of us, that wonderful address that enthralled the audience, sisters and brothers of America. And then the paper of on Hinduism on 19 September, that was the main speech at the Parliament of Religions. Swamiji had to enroll himself on behalf of a religion. He enrolled himself as a representative of Hinduism. So that paper, that was the first written, anything Swamiji wrote in the form of essay, that was the first one. Before that he wrote letters, but the speech on 19 September, that was the first one that he wrote for us. So that is very important. And about this speech, Sister Nivedita, the greatest commentator on Swami Vivekananda, said that when he got up to speak on Hinduism, it was simply the ideas of Hinduism. But as he had finished, Hinduism was recreated. And Sister Nivedita said that when future mothers of Indian children, future parents of Indian children, when in the coming ages, they'll try to acquaint their children with the religion, that is Hinduism, they'll have to again and again refer to Swamiji's paper on Hinduism. So, really it is a thrice blessed day when we have all assembled here. Sri Ramakrishna ke sare vaniyon mein do vani ko sasmuch yug ka maha mantra yuga dharma kaha jata hai. Usse ek hai shiva gyan se jeev ko jeev ki seva. Jis maha mantra ka uchcharan Sri Ramakrishna ne dakshineshwar mein Vivekanand ji aur koi shishya ke samaksh kiya tha. Sri Ramakrishna ka bhashyakar sirf एक ही थे, वो है स्वामी विवेकानंद. स्वामी जी स्वयं ही एक बार कहे थे, श्री रामकृष्ण लीव दैट वंडरफुल लाइफ एंड लेफ्ट इट फॉर मी टू इंटरप्रेट. श्री रामकृष्ण एक आश्चर्य जीवन बिताकर चला गया, लेकिन उस जीवन को व्याख्या करने का उत्तरदायित्व उन्होंने मुझ पर दिया गया है. श्री रामकृष्ण जब सिख ज्ञान से जीव सेवा की मंत्र का उच्चारण किया था, उस समय विवेकानंद जी ने कॉलेज स्टूडेंट था, उनका नाम था नरेंद्रनाथ दत्त. लेकिन उन्होंने घर का बाहर आकर कहा, आज गुरुदेव की उक्ति में जो महामंत्र को मिला, शुभ दिन आए तो इस मंत्र का गुणार्थ मैं सारी दुनिया में प्रचार करूँगा. हम लोग जानते हैं उस शुभ दिन आए थे 1897 पर, जब उन्होंने पाश्चात्य से लौट के आए थे. दक्षिण भारत का रामेश्वर शिव का मंदिर में एक तात्क्षणिक वक्तृता के रूप में उन्होंने उस महामंत्र का व्याख्या किया था. उन्होंने कहा था, शिव के दो प्रकार की पुजारी होती, एक प्रकार की पुजारी सिर्फ शिव मंदिर में ही शिव की पूजा करता है, और दूसरा प्रकार की पुजारी है, उन्होंने दुखी नर नारियों के बीच शिव को देखकर उन लोगों की सेवा करते हैं. शिव किसका पर अधिक प्रसन्न होंगे, खुद ही प्रश्न करके स्वामी जी ने खुद ही उत्तर दिया. जिसने दुखी लोगों की सेवा कर रहा है, निश्चित रूप से शिव जी उससे ही समुदिक प्रसन्न होंगे.
हर मनुष्य के अंतर में शिव या भगवान सर्वत्र विराजमान है, लेकिन वह शिव या भगवान अभी निद्रित है। निद्रित भगवान को पूर्ण रूप से जागृत करने के लिए ही साधकों ने जप, ध्यान, प्रार्थना आदि इतनी साधनाएं कर रहे हैं। इस युग में युगावतार श्री राम कृष्ण ने निद्रित भगवान को जागृत करने का एक आम मार्ग दिखाया दिया है। सबको भगवान समझकर, सबको सद व्यवहार करना, सबको प्रेम करना, सहायता देना, उससे ही हम लोगों का बीच जो निद्रित भगवान है, उस निद्रित भगवान जागृत होंगे। इससे हमारे ही लाभ है। सब लोगों को भी शीत को समझ कर, शीत को अनुभव करके हम स्वयं ही शीत बन जाऊंगा। यही है शीत ज्ञान से जीव सेवा की तात्पर्य। ये मंत्र श्री राम कृष्ण ने उच्चारण किया था, स्वामी जी ने इसका मर्मोद्धार किया था, और इस मंत्र को सबसे पहले वास्तव में रूप दिया था श्री राम कृष्ण का ही एक सन्यासी शिष्य स्वामी अखंडानंद जी ने। पश्चिम बंगाल का एक ग्राम सरगाछी में 1897 साल को अखंडानंद जी के पश्चात जिन्होंने इस मंत्रों को वास्तविक रूप से साकार किए थे, उनमें स्वामी कल्याणानंद जी और स्वामी निश्चयानंद जी अग्रणी है। इस पुण्य भूमि हरिद्वार में उन्हें नारायण की सेवा पूजा में जीवन बीते हैं। वी कैनॉट बट फील थ्रिल व्हेन यू रिमेम्बर देयर सैक्रिफाइस, डेडिकेशन, लेबर एंड लव फॉर द सफरिंग ह्यूमैनिटी। शिव ज्ञान से जीव शिवा का मंत्र का साधन करके उन्होंने परमहंस बन गया था। श्री रामकृष्ण से दूसरा जो महामंत्र हमें मिला है वो है बंगला में जतो मत ततो पद। जितना भी मत है उतना ही धर्मोपद भी है। सारे धर्मोपद मनुष्य को एक ही लक्ष्य पर ले जाते हैं, जिस लक्ष्य का नाम है भगवान। इतिहास में श्री राम कृष्ण के रूप में ही पहली बार हमें देखा कि एक मार्ग पर साधना करके सिद्ध होने पर भी कोई साधक अतृप्त है। जगत का प्रधान प्रधान धर्मों का मार्ग पर श्री राम कृष्ण ने चला, साधन किए और सिद्ध भी हुए। हिंदू धर्म की विभिन्न शाखाएं, इस्लाम धर्म, ईसाई धर्म, बौद्ध धर्म, सभी धर्मों को सिद्ध होने के पर ही उन्होंने कहा था सभी धर्म सत्य है। इस वाणी का प्रयोजन था सारे मनुष्य जाति के लिए, सिर्फ बंगाली और भारतवर्षी के लिए नहीं। इसीलिए श्री राम कृष्ण ने खुद ही विवेकानंद जी को शिकागो धर्म महासभा में भेजा था। हम लोग का इस बात मालूम है जब विवेकानंद जी में दिधा में है जे अगर वो जाएंगे कि नहीं जाएंगे शिकागो धर्म महासभा पर, उस समय श्री राम कृष्ण में सपने में आकर कहा तुम आओ, तुम मुझको अनुसरण करो। वी नो अप टू दिस ओनली, पर स्वामी चेतनानंद जी उन्होंने एक प्रबंध लिखा था जब 25 साल पहले जब हम लोग शिकागो धर्म महासभा की सेंटिनरी उद्यापन कर रहा था, उस समय रामकृष्ण मिशन के ओर से एक कम्युनिटी वॉल्यूम प्रकाशित हुआ था। उसका नाम था, उस किताब का नाम था, यहाँ का लाइब्रेरी में भी होगा वो किताब, उस किताब का नाम था स्वामी विवेकानंद इन शिकागो पार्लियामेंट ऑफ रिलीजन्स, 100 years इन शिकागो। उस आर्टिकल बाई इन दैट आर्टिकल बाई चेतनानंद जी इट इज देयर दैट स्वामी विवेकानंद जी एट दैट टाइम ही वॉज एट मैड्रास, स्वामी जी वॉज इन ए वन जेंटलमैन यूज्ड टू स्लीप, ए साउथ इंडियन जेंटलमैन एन एडमायर ऑफ स्वामी जी,
He used to sleep next to the room where Swamiji used to stay. Every night he would hear that Swamiji at midnight is talking loudly with somebody. Then one day that gentleman asked him, "Why, with whom you are talking and what you are talking about?" Swamiji was first reluctant to say anything about that, but afterwards Swamiji said, "You see, by that time already Swamiji has given his consent to his disciples in Madras that he was ready to go to Chicago." Then he said to that South Indian gentleman, "You see, I was not at all willing to go to Parliament of Religions, but every day Sri Ramakrishna is coming to me and he's pestering, he's insisting on my joining there. And he's saying, all this, I have made all prabandha, sab sare prabandha mai kiya hu, tumko jana hi padega, tumhare liye hi hum sab kuch kiya. Tum udhar jao, tumko listening to you, everybody will be amazed." So this is all Sri Ramakrishna's design, that his message of religious harmony that he discovered in the spiritual laboratory of Dakshineshwar around 1968, 25 years after that was carried to the world at large by Swami Vivekananda in the form of his speeches at the Parliament of Religions. Sri Ramakrishna ke sarvadharma samabhav ki is bani ko Vivekananda ji ne hi विश्व के समक्ष प्रचार किया उनकी शिकागो वक्तृता माला के माध्यम से. सिस्टर निवेदिता ने बहुत सुंदर रूप से कहा, यस थैंक यू. सिस्टर निवेदिता से बहुत सुंदर रूप से कहा कि स्वामी विवेकानंद जी ने शिकागो वक्तृता का और धर्म महासभा का सबसे महत्वपूर्ण व्यक्तित्व हुआ, ये होना ही था, क्योंकि उनका जो प्रिविलेज था और सारे वक्ताओं का उस प्रिविलेज नहीं था. उनका कौन प्रिविलेज था? उनका एक गुरु मिला, किसी को वक्ता को भी उस गुरु नहीं मिला, श्री रामकृष्ण को मिला उनको, जिन्होंने खुद ही एक पार्लियामेंट ऑफ रिलीजियंस थे. श्री रामकृष्ण के जीवन एक पार्लियामेंट ऑफ रिलीजियंस थे. तो स्वामी जी का वाणी क्या था आप सब सुने हैं, हिंदू को अच्छा तरह से हिंदू होना, क्रिश्चियन को अच्छा तरह से क्रिश्चियन होना, उसी के साथ और दृष्टिभंगि का जोड़ना कि ये दूसरा धर्म भी सत्य है. उन्होंने अमेरिका का लोगों ने कहने लगा कि श्री रामकृष्ण विवेकानंद जी के वाणी में उनका वाणी समुद्र के समान, समुद्र के माफिक गहरा है, आकाश के माफिक उदार है. जब शिकागो धर्म महासभा का अंत हुआ उसके 3 महीने पहले बाद कोलकाता के अमृत का जो पुत्रिका में लिखा हुआ था, विवेकानंद हैज डन मच मोर टू एलिवेट आवर कंट्री इन द एस्टिमेशन ऑफ द वेस्ट देन व्हाट हैज हिदर टू बी डन बाय ऑल आवर पॉलिटिकल लीडर्स पुट टुगेदर. मैं समाप्त करूँगा स्वामी जी की एक प्रेरणादायी वाणी को उद्धृत करके. स्वामी जी ने कहा है, ट्रूथ प्योरिटी एंड अनसेल्फिशनेस and above all love, these are the key to success. Satya, pavitrata, nishartata or prem, in charo mein hai safalya ka rahasya. Equipped with this, one individual can face the whole universe in opposition. Jiske paas ye charo gun hai, sare duniya uska viruddh mein hone par bhi, wo akela hi uska samna kar sakta hai. There is no power in heaven or earth to crush the possessor thereof. Sarv ya mortu mein koi bhi shakti nahi jisne usko vinash kar payegi. With these few words and offering my thanks to you all, aur hamare manch par jo hamare sanyasi भाषण देने वाले वक्ता हैं, हमारे संचालक और हमारे अतिथि भी नरेंद्रपुर से जो आए हैं, हमारे स्वामी सर्वलोकानंद जी और हमारे स्वामी नित्य शुद्धानंद जी आश्रम के अध्यक्ष और हमारे बेलूर मठ के जो ये असिस्टेंट जनरल सेक्रेटरी स्वामी बलभद्रानंद जी, सबको मैं यथा योग्य ये हमारा ओर से उनको
सम्मानित करता हूँ और हमारे सामने जो सन्यासियों है और सन्यासिनी वो भी देख रहा हूँ माताएं और देवियों और सज्जनों, सचमुच में हमारे छोटा भाई अभी स्वामी बलभद्रानंद इतना सुंदर इतना गहरा गहरा इन्हें ये बात बताएं कि द एटमॉस्फेयर द लाइट एटमॉस्फेयर ऑफ दिस फंक्शन हैज बीन रेज्ड टू ए लेवल विच आई एम अफ्रेड दैट आई शैल नॉट बी एबल टू डू जस्टिस टू दैट लेवल, बट मैं इसको कुछ तैयार करके ले आया हूँ। मैं ये सब हर वक्त कहता हूँ कि स्वामी जी के वो जो स्वामी जी नीता हमारे स्वामी जी के जो वाणी और रचनाएं हैं और स्वामी जी कंप्लीट वर्क्स ये हमारे निवेदिता सिस्टर निवेदिता उसमें लिखे हैं आवर मास्टर एंड हिज मैसेज, उसमें हमारे छोटा भाई ने जो बताई है उसके साथ मैं ये जोड़ना चाहता हूँ। उसमें वे बताएं दिस इज द फर्स्ट टाइम ए माइंड ऑफ द ग्रेटेस्ट ऑर्डर हैज डन इट हैज सीन द हिंदुइज्म विद दिस शॉर्ट टाइम। स्वामी विवेकानंद जी का माइंड था वो फर्स्ट ऑर्डर के माइंड के, अब अभी सुने हम कि दुनिया के जो बड़े बड़े आदमी हैं उन लोगों को जो स्पीचेज है उनके साथ हमारे विवेकानंद के स्पीच की तुलना करने से वो ऊंचाई ज़्यादा होता हो जाता है, लेकिन दिस इज ए माइंड ऑफ द ग्रेटेस्ट ऑर्डर व्हिच हैज डन जस्टिस टू हिंदुइज्म। इतना संक्षेप में इतना गहराई और इतना बड़ा हिंदुओं का जो वेद में जो उपनिषदों में जो पुराणों में जो इतिहासों में हमारे जो सारे स्मृतियाँ में जो है उसको इतने संक्षेप में हमारे सामने हाजिर करना एक विवेकानंद के लिए संभव है। लेकिन मैं इस आश्रम के आज के जो दिन है यह है 118वीं जो डे एनिवर्सरी, तो मैं इसमें बताऊं भारतवर्ष में उत्तराखंड युग युग से साधु संन्यासियों की प्रिय और आवास भूमि रही है, तीर्थों में हरिद्वार और ऋषिकेश एक विशेष महिमा इसकी विशेष महिमा है। इसलिए भारत के साधु संत सन्यासी उदासी तथा वैरागी परिभ्राजक और अपने आसन यहाँ लगाते हैं और गंगा के तट पर कुटिया बनाकर तपस्या करते हैं। लेकिन ये इन लोग आबादी से जो दूर रहते हैं इनको जब बीमार पड़ जाते हैं और यह वृद्धावस्था होता है तब इनके ये जो चिकित्सा का अभाव इनको कठिनाइयों का बहुत बड़े कठिनाइयों का सामना करता है। ये विवेक अभी की बात नहीं है, आप सोचिए ये मानिए 125 साल पहले विवेकानंद खुद ही यहाँ मरने वाले थे, वो जो हमारे ये जो हमारे ऋषिकेश के जो बीच में जो शिव जी का मंदिर है चंद्रशेखर है चंद्रशेखर आनंद है क्या नित्य शुद्धानंद शिव जी का चंद्रेश्वर शिव जी का मंदिर के साथ वो जो कुटिया है वहाँ स्वामी विवेकानंद गुजरने ही वाले थे, लेकिन अचानक और कोई साधु आके उनको कुछ खिलाया तब से वो ठीक हो गए, लेकिन वो बीमार वो कंडीशन कन्वेलेशन थे वो जाके मेरठ में जाके सुधारा। लेकिन उनके बारे में जो बताऊँ स्वामी जी तय कर दिए थे उसको हृदय में था कि हमारे साधु भाइयों ने बताया था आपको उन्होंने कल्याणानंद उनके जो शिष्य उनको बताया देखो कल्याण ऋषिकेश और हरिद्वार के साधुओं जब बीमार पड़ जाते हैं तो उनका हालत बहुत खराब बुरा हो जाता है तो उनके लिए कुछ कर सकता है तो देखो तो तू वहाँ चले जा और उनको बीच में रहो उनको लिए क्या कर सकते हो देखो। तो ये हमारे उस समय
क्या किया सुनिए. पहले वे गए अपने गुरु भाई जो स्वरूपानंद जी थे मायावती के, वो पीछे मायावती के प्रेसिडेंट थे. मायावती हमारे अद्वैत आश्रम के प्रेसिडेंट थे. वे उनको साथ गए, लेके गए नैनीताल से कुछ पैसा इकट्ठा किया और धन इकट्ठा करके वहाँ आके अकेले काम में उतर गए. क्या करते थे वो घूम घूम के कुटिया कुटिया में जाते थे. ये अभी इतना हम जो हरिद्वार जो देखते हैं वो हरिद्वार नहीं है. अभी लगता है हरिद्वार जरा सा ये व्यापारी लोग भी आके यहाँ धन बहुत इकट्ठा किए हैं, लेकिन वहाँ हरिद्वार और ऋषिकेश सिर्फ ये जो तपस्वियों का ही जगह था, तपस्वियों का ही जगह था. और हमारा हम तो जानते ही हैं हमारे उत्तर काशी में तो सिर्फ साधु ही रहते थे. तो ये हुआ क्या, वह कुटिया कुटिया में अलग अलग कुटिया में जाते हैं, जो जहाँ बीमार ये साधु को देखते थे या वृद्धावस्था में उनको ये दवा दे देते थे और साथ ही साथ पथ्य और दवा ये सब दे देते चलते. और किसी किसी को वो क्या किया, आजकल हमारे पास ये हम करोड़ों बात करें लेकिन वे 3 रुपया से 2 कोठरी झोपड़ी मानो झोपड़ी जैसा बनाया है और उसमें एक में वे खुद रहते हैं और दूसरे में दूसरों जो जगह था उसमें जो साधुओं का बेड थे वो अस्पताल का हो या नर्सिंग होम का हो उनके वहीं वही था. वो सबको वहाँ के वहाँ से ले आते थे और उनको जो सेवा करते थे, सेवा तो वो ठाकुर जी जो कहते हैं ये स्वामी जी जो कहे बताए हैं कि आत्मनो मोक्षार्थम जगत थीता च, इस भाव को लेकर वो काम करते रहे. लेकिन वो जो हमारे छोटा भाई बताया ना शिव ज्ञान से जीव सेवा, शिव ज्ञान से जीव सेवा का हम ये मतलब आसान नहीं है, लेकिन शिव ज्ञान से जीव सेवा हम लोग आसानी से कहते हैं. लेकिन हमारा जितना भी काम है मत सोच रही है जो रुपये वाले जो हमारे साधु जो काम करते हैं उनका आदर्श ये है. आइडियल इज दिस दैट दे थिंक दैट दीज पेशेंट्स आर नॉट ओनली पेशेंट, दे आर नारायण है या शिव है. अच्छा उनको हाथ हाथ मत बजाओ, डोंट मेक इट लाइक. अच्छा वो शिव नहीं है, वो शिव है या नारायण है, उनको सेवा करना ही इनका काम है. मतलब मानो आप जब मंदिर में जाओगे तब मंदिर में तुम पूजा किए हो शिव जी या तुम्हारा मंदिर के देवता उसमें आन सुख पूजा को ग्रहण किए या नहीं तुम्हें पता नहीं लगता, तुम्हें संतोष होगा. लेकिन यहाँ कुछ भी तुम अगर कुछ भी करोगे गलतियाँ करोगे तो ही ये, क्योंकि ये जो देवता है ये जागृत देव जीते जागते देवता है. वो बताए क्या कर रहे हो, हमें तुम्हें फटकारेगा, तुम्हें गाली देगा, थूक दे देगा, लेकिन उसको साथ रख के उसको समझ के ये जागृत देवता है. श्री रामकृष्ण कहते थे जो एक मिट्टी के जो प्रतिमा है या पत्थर के प्रतिमा है उनमें हम भगवान को पूजा करते हैं और जो जीते जागते मनुष्य है उसमें क्या हम देवता को पूजा नहीं कर सकते हैं. इसका मत तात्पर्य क्या है, जरूर कर सकते हैं. जो जागृत देवता है हमारे शास्त्रों में बताया सर्वम खलविदम ब्रह्म, हमारे वेद कहता है छंद गोपनिषद में पढ़ते हैं हम और देखो गीता में है ईश्वर सर्वभूतानां हृदयेषु अर्जुन तिष्ठति ब्राह्मण सर्वभूतानि यंत्रारूढानि मा, तो उसके हृदय में सबके अगर ईश्वर हो तो हमारे सामने ये कौन है, ये सिर्फ आदमी नहीं सब ईश्वर है. इस दृष्टि से हम अगर देखें सबको जिसके साथ जिनको लेकर हम काम कर रहे हैं जिनके लिए हम काम कर रहे हैं वो सब तो नारायण है या शिव है, ये लेकर ही सेवा करने का धर्म. और स्वामी जी उनको दिखाया और हमारे ये स्वामी जी ने हमारे ये यहाँ के जो हमारे कल्याणानंद स्वामी कल्याणानंद जी और स्वामी निश्चयानंद जी, कल्याणानंद जी निश्चयानंद पहले गुजर गए थे, निश्चयानंद स्वामी जी 36 साल ये काम करते करते जीवन यहीं बिताए. वो बंगाल में ही है, स्वामी जी बताए फॉरगेट बंगाल बता दिया था, बंगाल को भूल जाओ, तो बंगाल को भूल के ये सेवा किए थे. ये सेवा उनकी सेवा है सचमुच में,
हम इसे कहते हैं ठाकुर जी ये सेवा, और ठाकुर जी ये सब जो दिए हैं स्वामी जी कहते हैं इफ आई हैव फेल मेनी थिंग्स विच आर बेनिफिशियल टू द मैनकाइंड इट इज ऑल हिज दैट इज ऑल ऑफ श्री रामकृष्ण, और इफ मैंने कुछ भी बुरी बातें बताई है कुछ ही नुकसान होगा जिससे मैं इसका रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरे ऊपर है और उसके लिए मैं जिम्मेवार हूँ। तो मैं कहता हूँ ठाकुर जी के ये जो बात वो जो चौतोमोर तोतोपोर इसमें जोर विवेक स्वामी श्री रामकृष्ण जी का जोर क्या है, जोर है क्या जोर है वो, क्योंकि सब साधन करके वो जो सिद्धांत किए थे जैसे लेबोरेटरी में हम लोग करते हैं ना, अलग अलग ईश्वर के रास्ते से हम गए और जाके जहाँ पहुँचे देखे एक ही ईश्वर है, कोई उसे अल्लाह कहते हैं कोई भगवान कहते हैं कोई गॉड कहते हैं, जो भी कहो एक ही ईश्वर उनका अलग अलग नाम। इसके हमारे सारे गॉस्पेल और श्री रामकृष्ण में ये सब हम भरे हुए देखते हैं। श्री रामकृष्ण कहते हैं ईश्वर का ही अलग अलग नाम है, लेकिन हम जाते अलग अलग रास्ते से पहुँचते एक ही जगह में। ये हम शिव ज्ञान से जीव सेवा के ये प्रतिमूर्ति से हमारे भैया छोटा भाई ठीक ठीक बताया, हमारे अखंडानंद जी वहाँ को जीवन बिता दिए, वहाँ महुला में शुरुआत हुआ काम का, धीरे धीरे अभी चल के अभी सारगाछी में केंद्रित हुआ, लेकिन उसका फैलाव बहुत है, सारे मुर्शिदाबाद और चारों ओर फैलाव है, और उसको उससे इंस्पिरेशन हमारे जो सेवा का इंस्पिरेशन उनसे ही आया। और हम देखते हैं कल्याणानंद जी यहाँ खुद अकेले शुरू किए थे, पीछे उनके साथ आके निश्चयानंद जी जुट गए, दोनों एक ही भाव के थे, दोनों आप तो जानते हैं हमारे सुनकर धनराज जी तो बात न कहूँ तब हमारे इन दोनों के सेवा का इतिहास पूरा अधूरा रह जाएगा। इन दोनों को ये लोग हमारे यहाँ के साधु संत लोग इनको कहते हैं भंगी साधु संत लोग कहते थे, क्योंकि ये जो ये सब जितने हमारे मरीज थे साधु मरीज थे और जितने दूसरे जगह के जनता जैसे हमारे संचालक कहते जनता जनार्दन के सब लोगों को वो सेवा करते थे, लेकिन उनके टट्टी पेशाब वगैरह साफ करना उनका ही काम होता था, तो वे उसी ने कहते ये भंगी साधु है। लेकिन धनराजगिरी जो यहाँ के महामंडलेश्वर थे, वो जो हमारे कैलाश आश्रम के महामंडलेश्वर थे धनराजगिरी, उस समय सूरतगिरी बंगला में थे, वे बताते थे तुम लोग इन्हें भंगी कहते हो, तुम कहाँ जाते हो, बीमार होने पर उनके पास ही जाता है, फिर भी वो तो चक्की वगैरह साफ करते उसे, अच्छा तुम्हें शर्म नहीं आती है ये तुम्हारे चक्की वगैरह साफ करते हैं तुम उनके उन्हें भंगी कहते हो, अब तुम जब छोटे बच्चे थे तुम्हारा चक्की वगैरह कौन साफ करते तुम्हारी माँ, तो वे क्या भंगी है ये कहते हो, तो उनको इतना डांट डपट देते थे कि ये सब साधु लोगों ने एक धर्म धनराजगिरी इतना चरित्र के बल से साधुओं के सामने इनका इमेज इतना बढ़ा दिया ना, ये समझ गए ये साधु का क्या करना है, साधु जीवन दे देगा दूसरों को सेवा के लिए, ये दिखाए हमारे ये हमारे जो हमारे स्वामी कल्याणानंद और स्वामी निश्चयानंद, तो इसीलिए उनके जो स्मृति के प्रति हम आभार व्यक्त करता हूँ प्रणाम करता हूँ। और उनके जो हमारे गुरु उनके जो गुरु जी थे वो देखो उनके तस्वीर यहाँ के साधुओं ने उनकी तस्वीर बनाई है, ये यहाँ के जो साधु संत समाज थे वो जो स्वामी विवेकानंद के स्टैचू देखते हैं बड़ी सुंदर स्टैचू है, साधु समाज इसको स्वामी विवेकानंद पर स्वीकार कर लिए हैं। और एक बार यहाँ देखे थे हम ये कहते हम लोग स्वामी जी आपस में स्वामी जी कहते, लेकिन स्वामी जी कहने पर स्वामी विवेकानंद को ही समझा जाता है, ये हम लोग सब ठीक ठीक जानते हैं। और परमहंस तो हम लोग आपस में एक दूसरे को परमहंस कहते हैं, लेकिन परमहंस कहने पर भगवान श्री रामकृष्ण को जाना जाता है, ये हम सब कोई जानते हैं। तो इतने थोड़े बात से आप सबों को यथायोग्य सम्मान, और हमारे जो अतिथि है हमारे एक्सलेंसी बेबी रानी मौर्य उनको भी नमन करते हुए हमारे यहाँ के नित्य शुद्धानंद जी है हमें बुलाए हैं उसको भी हमारे
आभार व्यक्त करते हुए इन सबको आभार व्यक्त करते हुए मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। रामकृष्ण मिशन सेवा श्रम के इस कार्यक्रम के हमारे स्वामी शिवानंद जी महाराज, वाइस प्रेसिडेंट रामकृष्ण मठ बेलूर, स्वामी नित्य शुद्धानंद जी, सचिव कृष्ण रामकृष्ण मिशन सेवाश्रम, स्वामी बलभद्रानंद जी, स्वामी सर्वलोकानंद जी एवं यहाँ मिशन से जुड़े सभी डॉक्टर्स, नर्सेस एवं स्वामी विवेकानंद जी के सभी फॉलोअर्स तथा यहाँ उपस्थित भाइयों और बहनों, प्यारे बच्चों, पत्रकार बंधुओं, आज हम स्वामी विवेकानंद जी का जो मिशन था रामकृष्ण मिशन, उसके 118वें फाउंडेशन दिन पर हम सब यहाँ आज मिले हैं। मैं आप सब लोगों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। वर्ष 2013 में स्वामी विवेकानंद जी की 150वीं जयंती को यादगार बनाने के लिए सेवाश्रम द्वारा अपने चिकित्सालयों के आधुनिकीकरण हेतु कई कार्य आरंभ किए थे। इसी कड़ी में आज कनखल में स्थित सेवाश्रम चिकित्सालय में ICU, HDU, ऑपरेशन थिएटर आदि का उद्घाटन किया गया। इस शुभ अवसर के लिए मैं रामकृष्ण मिशन से जुड़े सभी लोगों का आभार व्यक्त करती हूँ। मैं अपने को भी बहुत गौरवान्वित महसूस कर रही हूँ कि मुझे आज इस कार्यक्रम में आने का मौका मिला। 1893 में आयोजित शिकागो की धर्म महासभा में स्वामी जी के उद्बोधन के 125 वर्ष भी पूरे हो चुके हैं। यह विश्व प्रसिद्ध भाषण भारत के आध्यात्मिक इतिहास में सदैव स्वर्ण अक्षरों में अंकित रहेगा। यह अस्पताल ही नहीं, जो आज इसका हमने उद्घाटन किया है, ये हमारी भारतीय संस्कृति का भी प्रतीक है, क्योंकि इसका शुभारंभ भी हमने वेद और मंत्रों द्वारा किया है। ये स्वामी विवेकानंद जी ने जो हमें इतने वर्ष पूर्व जो उपदेश दिए या जो भारतवर्ष को देखना चाहते थे, वो मैं समझती हूँ कि आज पूर्ण सा हो रहा है। जब स्वामी विवेकानंद जी शिकागो की धर्म संसद में पहुँचे तो वे एक ओर उनके सम्मुख अपनी शक्ति और आत्मविश्वास से उफनता हुआ ज्ञान का सागर था, वहीं दूसरी ओर उनके पीछे भारतवर्ष के आध्यात्मिक विकास का एक सागर था। उनके पीछे एक ऐसा संसार था जो अपनी कालगणना वेदों से करता था और अपनी स्मृति उपनिषदों में भी पाता था कि विश्व धर्म महासभा के सम्मुख स्वामी विवेकानंद जी के अभिभाषण के संबंध में यह कहा जा सकता है कि जब उन्होंने अपना भाषण आरंभ किया तो विषय था हिंदुओं के धार्मिक विचार, और जब उन्होंने समाप्त किया तब हिंदू धर्म परिपक्व हो चुका है, ये उन्होंने अपने भाषण में कहा था। स्वामी विवेकानंद एक महान संत और कर्म योगी थे। वे कहते थे केवल उपासना ही नहीं, वरन कर्म और मानव सेवा ही हमारा परम कर्तव्य है। उन्होंने स्वामी जी ने कहा कि मानव सेवा और ईश्वर की पूजा में कोई अंतर नहीं है। इसी महान सिद्धांत को केंद्र में रख के उन्होंने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की।
स्वामी विवेकानंद हॉस्पिटल आज उसका एक प्रतीक है। जैसा सभी हमारे साधु संतों ने कहा कि यहाँ मानव सेवा होती है, यहाँ ऐसे गरीब लोगों की सेवा होती है जिनको कोई हॉस्पिटल में घुसने नहीं देता। कितना सुंदर उदाहरण दिया अभी स्वामी जी ने कि कैसे एक लुढ़कता पुड़कता व्यक्ति घूमता था सड़कों पर और उसकी बेटी भीख मांग के उसका गुजारा करती थी। ऐसे व्यक्ति को इस हॉस्पिटल में आश्रय मिला और वो खड़ा हुआ और मैं समझती हूँ कि आज वो अपनी बेटी का पालन पोषण बहुत अच्छे से कर रहा होगा। रामकृष्ण मिशन का एक मूल वाक्य है आत्मनो मोक्ष अर्थम जगत देता है चा, अर्थात स्वयं का मोक्ष और जगत का कल्याण ही हमारा परम लक्ष्य होना चाहिए। स्वयं की मुक्ति और जगत का कल्याण करने का सिर्फ एक ही तरीका है कि लोगों की सेवा की जाए। रामकृष्ण मिशन सेवा श्रम इसी महान कार्य को पूरा कर रहा है। रामकृष्ण मिशन वैसे तो आध्यात्मिकता से जुड़ा हुआ है, हर मानव अपना मोक्ष चाहता है और वह मोक्ष केवल कर्म से ही संभव है। हम जैसा कर्म करते हैं वैसा ही उसका प्रादुर्भाव हमें मिलता है। जैसे हर व्यक्ति अपनी मुक्ति अच्छी चाहता है लेकिन एक छोटी सी दो वाक्य हैं कि बोया पेड़ खजूर, बोया पेड़ बबूल का तो आम कहाँ से खाएं। ऐसी प्रेरणा देने वाला ये राम कृष्ण मिशन का अस्पताल हम सब लोगों को ये प्रेरित कर रहा है कि हमें आम ही बोना चाहिए, अर्थात अच्छे कार्य ही करने चाहिए जिससे हमारे बच्चे आम ही खाएं, मतलब अच्छे कार्य करना सीखें। इतनी सटीक है ये कहावत जो मैंने इसमें अपने मेंशन की और मुझे बहुत अच्छा लगा। इसलिए हम प्राणियों को ऐसे कार्य करने चाहिए जो ईश्वर को भी अच्छे लगे। इसी सोच को लेकर यह रामकृष्ण मिशन कार्य कर रहा है। गरीबों को इलाज कैसे मिले, किस प्रकार नई नई तकनीक और विधाओं के माध्यम से उनकी बीमारियों का पता लगा के उन्हें दीर्घ आयु बनाया जाए जिससे स्वस्थ होकर वे अपने परिवार का पालन पोषण ठीक से कर पाएं तथा देश और समाज की भी सेवा कर सकें, यही भाव स्वामी विवेकानंद जी का था। वह गरीबों दुखी व समाज में पीड़ित लोगों के बड़े हिमायती थे, इसलिए वे मानवता की सेवा का हमेशा संदेश देते थे। वह विश्व कुटुंब की भावना से कार्य करते थे। जैसे अभी हमारे साधु संतों ने कहा भी कि सबका रास्ता तो एक ही है ईश्वर तक जाने के लिए, चाहे वो मुस्लिम हो, चाहे वो ईसाई हो, चाहे वो हिंदू हो, चाहे कोई अन्य जाति का हो। तो ऐसे हमारे स्वामी विवेकानंद जी ने हमें एक संदेश दिया है जिस पे हम सबको चलना चाहिए। चिकित्सा और स्वास्थ्य का क्षेत्र सेवा का एक बड़ा माध्यम है। उत्तराखंड जैसे पर्वतीय राज्य में इस क्षेत्र का बड़ा महत्व है क्योंकि यहाँ मैं दुर्गम स्थानों पर गई हूँ, कहीं डॉक्टर्स नहीं होते, कहीं अस्पताल नहीं होते, तो कहीं दवाइयाँ नहीं होती। ऐसे उत्तराखंड के पर्वतीय क्षेत्र का इस हॉस्पिटल का महत्व और बढ़ जाता है। यहाँ विशेष रूप से पर्वतीय क्षेत्रों में डॉक्टरों की कमी रहती है। राज्य सरकार को अच्छी स्वास्थ्य सेवाएं उपलब्ध कराने के लिए प्रतिबद्ध है। पिछले दो वर्षों में 1000 से नए डॉक्टरों की भी नियुक्ति दुर्गम स्थानों पर हुई है, लेकिन इस दिशा में सरकार को और भी प्रयास करने होंगे। चिकित्सा के क्षेत्र में सामाजिक संस्थाओं की बड़ी भूमिका होती है। हरिद्वार जो कि चार धाम का द्वार है, यहाँ पर सेवाश्रम द्वारा एक उच्च कोटि का चिकित्सालय संचालित किया जाना बहुत ही प्रसन्नता की बात है। यह चिकित्सालय स्वामी विवेकानंद जी की प्रेरणा का पुंज है। चार धाम यात्रा यहाँ चल रही है, इसमें भी अनेक लोगों को इस चिकित्सालय की आवश्यकता पड़ेगी। इसी सेवा भाव से उनके लिए कार्य किए जा रहे हैं तथा उनका आत्मविश्वास
बढ़ाने के लिए भी ये हॉस्पिटल लगातार प्रयास कर रहा है। इससे बड़ा पुण्य का काम कोई और हो नहीं सकता। आओ हम सब मिलकर उन दुखी पीड़ित लोगों की सेवा कर उन्हें पुनः स्थापित करें, क्योंकि यही इस मिशन का उद्देश्य है। मुझे पूरा विश्वास है कि इस चिकित्सालय के माध्यम से स्थानीय जनता और यहाँ आने वाले तीर्थयात्रियों की भी सेवा होगी। मैं एक बार रामकृष्ण सेवाश्रम से जुड़े सभी संतों और चिकित्सकों का आभार व्यक्त करती हूँ, जिन्होंने मानवता की सेवा के लिए अपना संपूर्ण जीवन समर्पित कर दिया है। इसके साथ मैं ये भी कहना चाहूँगी कि अभी मैं बद्रीनाथ गई थी, वहाँ भी स्वामी विवेकानंद के नाम से अभी एक नया हॉस्पिटल खुला है और उसका भी उद्घाटन संयोग से मैंने किया। उसमें रोज अपडेट आ रही है, जितने भी हमारे पर्यटक जा रहे हैं, जितने भी तीर्थयात्री जा रहे हैं, कम से कम 200-300 मरीज डेली वहाँ पर देखे जाते हैं। किसी वहाँ भी इतनी आधुनिक सुविधाओं की व्यवस्था की गई है कि किसी को हार्ट अटैक हो जाए, किसी को और परेशानी हो जाए, तो वहाँ वो सारी टेक्निक उन्होंने विकसित की है और बिल्कुल निःशुल्क स्वामी विवेकानंद के नाम से वो उस हॉस्पिटल को चला रहे हैं। मैं उनका भी धन्यवाद करती हूँ। मैं केंद्र सरकार का भी धन्यवाद करती हूँ कि उन्होंने 3 करोड़ रुपए देके इस हॉस्पिटल को आधुनिक चिकित्सा से परिपूर्ण किया, रेलवे विकास निगम को भी, और उन 3 टीचर्स को जिन्होंने नाम नहीं दिए उनका कोटि कोटि हम सबको आभार व्यक्त करना चाहिए। इसलिए कहते हैं कि दान अगर दिया जाए तो वो एक हाथ से दिया जाए तो दूसरे को भी नहीं पता चले, तो ऐसा कार्य उन टीचरों ने किया है। मैं अपने उत्तराखंड की तरफ से यहाँ की राज्यपाल होने के नाते आभार व्यक्त करती हूँ और आप लोगों से भी चाहूँगी कि आप भी उनको ऐसी दुआएं दें कि वो और ऐसे कार्य करने में सक्षम हों। इसके साथ भी मैं अभी बैठे बैठे सोच रही थी, स्वामी जी जब बता रहे थे और उस बेटी ने जो हिंदी में स्पीच पढ़ी, क्योंकि मेरी इंग्लिश बहुत अच्छी नहीं है, लेकिन जब उसने हिंदी में वो स्पीच पढ़ी और स्वामी विवेकानंद जी ने उस समय जो शिकागो में धर्म संसद में जो अपना भाषण दिया, वो आज मुझे लगता है कि फलीभूत हुआ है आप सब संतों के माध्यम से। आज हमारे प्रधानमंत्री को पूरी दुनिया के लोगों ने बधाई दी है, पूरी दुनिया के लोगों ने बधाई दी है, केवल इसलिए कि हम लोग शांति पर चलने वाले, अहिंसा पर चलने वाले और हमेशा गरीब पीड़ित मानवता की सेवा करने वाले हम भारतीय हैं और इस पर हमको गर्व भी होना चाहिए। हम अपनी तरफ से आदरणीय प्रधानमंत्री जी को बहुत बहुत बधाई देते हैं, इस मंच के माध्यम से मैं देती हूँ और आप सबकी तरफ से भी देती हूँ कि उन्होंने स्वामी जी का वो सपना साकार कर दिया कि पूरी दुनिया उनको बधाई दे रही है। साथ में जो हमारे पड़ोसी देश हैं वो भी चाह रहे हैं कि हम भारत के साथ शांति से रहें, मित्रवत रहें और कहीं भी कोई ऐसा कार्य नहीं हो जिससे हमारी मानवता पीड़ित हो, रोए। मैं इन्हीं शब्दों के साथ अपनी वाणी को विराम देती हूँ और जितने भी हमारे मंच पर स्वामी जी संत बैठे हैं पूजनीय, मैं उनको सादर नमन करती हूँ, उनसे आशीर्वाद चाहती हूँ कि मुझे आप इतनी शक्ति दें कि मैं भी इस काम में थोड़ा सा अपना कुछ कर सकूं। बस इसी शब्दों के साथ जय हिंद जय भारत। स्वामी सर्वलोकानंद जी महाराज, रिवर्टेड स्वामी नित्यानंद जी महाराज, रिस्पेक्टेड स्वामी जी फ्रॉम अदर सेंटर्स, गेस्ट, volunteers, devotees and all other members of the Ramakrishna Mission Sevashram Kankhal. I deem it as a great privilege and honor to propose the vote of thanks. Today is the thrice blessed day as we are celebrating 125th anniversary of Swami Vivekananda Chicago Address, Foundation Day of Ramakrishna Mission Sevashram and inauguration of various new facilities
by the contribution from Railway Vikas Nigam and by the Ministry of Culture to this hospital. The very presence of the Honorable Governor in today's program, in spite of our extremely busy schedule, is a reflection of our personal dedication and importance that is attached to the commitment of the government to the great cause of the exemplary service of the Ramakrishna Mission Sevashrama. We are all inspired by your gracious presence, Madam. I, on behalf of Ramakrishna Mission Kankhal, guests and invitees, extend to the Honorable Governor, Madam, a very hearty thanks for gracing the occasion and sharing your vision. We will be abiding by your encouragements and suggestions. We would like to take this opportunity to express our gratitude to your Srimat Swami Sivamayanandaji Maharaj for his blessings showered to us all the times. Pranam Swamiji. We are extremely thankful to Swami Balabhadrananda Maharaj for his gracious presence and speech in the functions. We are grateful to Swami Sarvalokananda Maharaj for his warm welcome address and conducting the function in an enduring manner. We are grateful to Swami Nityasudananda Maharaj, Secretary Ramakrishna Mission, Sevashram Kankhal, who has a long dedication and contribution for the cause of Sevashram. During the celebrations, thank you all, thank you very much. प्रसाद ये लीजिए हुआ है इसी बात यह ये सारे प्रसाद की इंतजाम अब जोरदार नीरज कुमार ने बंदोबस्त किया है नीरज कुमार अब गैंगे से भी आ रहा अब जोरदार से ताली से उनको अभिनंदन कीजिए अभी हम लोग इस सभा के अंतिम चरण पर पहुंच गए हैं अभी राष्ट्रगान होगा और राष्ट्रगान प्रस्तुत करेंगे ये थैंक यू अरे ये लोग दे दे के फोटो हां मैं दे दूंगा प्लीज टाइम हो गया